एक बार बिल्ली ने भालू के 2 बच्चों को चुरा लिया। चोरी करके वो उन्हें अपने घर ले गई और खेलने लगी जैसे वो उसी के बच्चे हों। फिर क्या, गाय से दूध चुराया और भालू के बच्चों को पिलाया। फिर एक मुर्गी को मारकर उन्हें खाना भी खिलाया। अब तो बिल्ली मम्मी बन बैठी थी। लेकिन जंगल के जानवरों को जब ये सब पता चला, सबका गुस्सा फूट पड़ा। हाथी, शेर, लोमड़ी सब बिल्ली को मारने घर पहुंच गए। पर जैसे ही दरवाजा खुला, बिल्ली के साथ खड़े थे 2 बहुत बड़े भालू। सब जानवर डर के मारे भाग खड़े हुए। इस बदमाश बिल्ली के लिए एक लाइक तो बनता है ना बॉस।